हाय एवरीवन वेलकम टू माय चैनल। चलतु जानिबा कम समय भितर केमिति आमे मिठा बूंदी प्रस्तुत करवा। चलतु मिठा बूंदी पाई रेसिपी जानी रखिबा। एथिपाई मु गोटे पात्र रे 2 कप बेसन नै जाइछि। देन बेसन ने मु 2 चम्मच गुआ घी नै कि रे भल भाबरे गोलाई रखिछि। तो यही भाव में भल भाव गोलाई नेबी। आप अधिक बेसन नौचंती ताले आपण घीर परिमाण आप बढ़ाई पारंती। तो जेहेतु मुझे कम बेसन नहीं तो मु 2 चम्मच घी नहीं जाइए। एबे मुझे अल्प किछि पानी मिसई या भल भाव गोलाई नहीं। देखो मैं अल्प अल्प पानी नहीं भल भाव गोटे अधिक मोटा नुह कि अधिक पतला नुह मीडियम वाले बैटर मु गोटे प्रस्तुत कर रखी। बूंदी पाई आमर बैटर टी प्रस्तुत हो जाइए। एथिरे मु किछि खाइबा सोडा मिसई नहीं या भल भाव मुझे गोलाई नेबी। बैटर टी भल भाव गोलाई सारला परे एबे मु गैस रो फ्लेम को ऑन करी बूंदी छाणिबा पई गोटे तेल कड़ाई बसई नेबी। तेल गरम होला परे आमे बूंदी छाणिबा आरंभ करिबा। बूंदी छाणिबा पई मु गोटे डब्बार खोप को एपरी होल करि नैछि। तो सेतिरे बूंदी छाणिबा सहज हबो। एबे आपण तेल कड़ाईटी गरम हो जाइछि। एबे आमे बूंदी छाणिबा कार्य आरंभ करिबा। देखंतु एपरी मु बूंदीटी को छाणी नउछि। बूंदी गुड़िकर कलर टे बादामी ही आसले आपको काढ़ी रखी नेबे नहले पोड़ी जाई पारे एटा। तबे मैं आपको छाणी रखुची। एबे हमें सब बूंदी गुड़िक छाणी नहीं एटी। एबे हम गैस रो फ्लेम को ऑन करी सीरा पाई प्रस्तुति आरंभ करने भी। गोटे पात्र रे गोटे कप चीनी नहीं से मु 2 कप पानी दे देबी। कारण आपण सीरा जति पतला हे से भल मिठा बूंदी प्रस्तुत हे आपणकर। मु 2टी गुजराती एथिरे नहीं भल टेस्ट आसवाई। सीरा आमर फुटी गला 2 ରୁ 3 मिनिट है। एबे मु बूंदी गुड़िक से पकाई देबी फुटापी। एबे हमें बूंदी को 2 मिनिट पाई फुटिबा को दबा सीरा रे।
देखते फुटी आसलाणी। एवं गैस फ्लेम को आम बंद करदे देन ताको गोटे पात्र रे काढ़ी नबा। किंतु मुझे गोटे प्लेट को काढ़ी नहीं केते सुंदर आमर मिठा बूंदी प्रस्तुत हो जाइए। तेरे दर्शक बंधु जदि मो भिडटी आपन को भल लगी मो चैनल को लाइक एंड शेयर जरूर करूँ और सब्सक्राइब करने को जमार भी भूल। थैंक यू।